Hi everyone, a very good morning to all of you. I am Gulapsa, your mentor, and I welcome you once again to another session of RBI 247, where on a continuous basis we try to discuss the current financial happenings around us. So, aaj ki class mein we are going to talk about two important news. The first is obviously the news that has been in the newspapers, flooded in the newspaper, related to the inflation level for the month of August. तो अगस्त के मंथ में इन्फ्लेशन कितना था, व्हाट वाज द रीजन बिहाइंड दैट इन्फ्लेशन, वेदर इन्फ्लेशन इन द कंट्री हैज इंक्रीज्ड, डिक्रीज्ड, और वेदर वी आर एबल टू मेंटेन द टॉलरेबल लिमिट दैट वाज गिवन बाय आरबीआई, 2-6% के बीच वाला में है या उस कितना ज्यादा हमने उसको सरपास किया है, उन सब के बारे में डिस्कस करेंगे. सेकेंडली वी आर ऑल्सो गोइंग टू टॉक अबाउट a partnership between a general insurance company known as by the name HDFC Ergo ERGO and with Google Cloud. तो उनकी क्या partnership है, what is the objective behind that, उसके बारे में थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे. So let's get started with the very first news. Now for a change I have not written any text here, I have just taken a table. अब आपने जो न्यूज़पेपर्स पढ़े होंगे वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आई होंगी, ये हो गया, वो हो गया, रूरल इन्फ्लेशन ज़्यादा है, बट इंस्टेड ऑफ राइटिंग ऑल ऑफ दीज इंफॉर्मेशन हियर आई थॉट ऑफ जस्ट टेकिंग अप दिस टेबल एंड विद दिस टेबल विल ट्राई टू अंडरस्टैंड एंड टॉक अबाउट द वेरियस न्यूज दैट कम्स आउट ऑफ दिस टेबल. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, घबराना नहीं है, इसको लेके समझते हैं. So we are talking about inflation level and we are talking about CPI, that is consumer price index, right? CPI, consumer price index, CPI based inflation की बात कर रहे हैं. And CPI as we all know is the headline inflation, उसको use किया जाता है by RBI, by other agencies in India in order to come up or in order to take certain policy decisions. If we talk about RBI and the Monetary Policy Committee, based on the data that they derive from CPI, they decide upon the policy rate and their stance. Ki what should be their stance? Humne apne monetary policy statement jab aati hai, there we have discussed that based on the CPI level or the inflation level, they talk about two things. First is what should be the policy repo rate and secondly what should be the stance, accommodative hai, hawkish hai ya withdrawal hai, us cheez ke bare mein discuss kiya jata hai. Theek hai, basics you all know about CPI. Theek hai, base year aap sabko pata hoga, 2011-12 is the base year for CPI. Apart from that, who publishes this? As you all know, NSO, National Statistical Office, under the Ministry of Statistics and Program Implementation, short mein usko MOSPI bolte. So they publish this information. We have already talked about it a numerous times, isliye maine nahi include kiya. Now let's talk about the data. Now if it see here, clearly one thing that is visible, sabse pehla question ye rehta hai, what was the CPI, what was the inflation level in the month of August? So the inflation was 7% inflation dekha gaya hai August mein. If you talk about last month mein kitna tha, it was 6.71%. That means inflation has actually increased if you talk about month on month basis. Last month 6.7 tha, abhi 7% ho chuka hai. If you talk about year on year basis, pichle saal same in the month of August kitna tha, it was 5.3, and this was well within the target of 2-6% as given by RBI. अब देखो बहुत छोटी छोटी इंफॉर्मेशन ऐसी होती है जिसे हम मिस कर देते हैं. फॉर एग्जाम्पल ये हो गया, एंड दिस क्वेश्चन वॉज आस्क्ड इन द रिसेंटली हेल्ड नबार्ड एग्जामिनेशन. नबार्ड में पूछा गया था वॉट इज द इन्फ्लेशन टारगेट, क्योंकि इन्फ्लेशन इतना न्यूज में, बेसिक क्वेश्चन कुड ऑल्सो बी टेकन अप बाई द एग्जामिनर, इसलिए छोटी छोटी चीजें भी आपको ध्यान होनी चाहिए. ठीक है, 2-6%, सो इट इज बेसिकली 4 ± 2. आई होप समझ आ गया वो आपको. तो ये रहा आपका इन्फ्लेशन डेटा फॉर द मंथ ऑफ ऑगस्ट एंड इट्स कंपेरिजन विद द लास्ट मंथ एंड ऑल्सो ऑन अ ईयर ऑन ईयर बेसिस. सेकेंड चीज जो हमें इसमें समझनी है, दैट इज ऑफ फूड इन्फ्लेशन. फूड इन्फ्लेशन कितना था? सो वेन एवर NSO releases data, it also releases for another indices known as consumer food
प्राइस इंडेक्स, फूड प्राइसेस में क्या इन्फ्लेशन है उसको देखने की कोशिश करते हैं. सो इफ यू सी द डेटा देन इन द मंथ ऑफ ऑगस्ट द सी एफ पी आई दैट इज फूड इन्फ्लेशन वॉज 7.62. ठीक है, इफ यू सी हियर हमारा जो टोटल सीपीआई टोटल इन्फ्लेशन है कंट्री की वो 7% है. However, the food inflation, food इतना volatile है कि अगर हम बस food inflation की बात करें, which is just a component of CPI, it is 7.62%. काफी ज्यादा महंगाई देखने को मिली है हमें food inflation में. इसके क्या reasons है उसको हम आगे की slides में समझेंगे. ठीक है, last month की बात करूं तो last month it was 6.69. एंड ईयर ऑन ईयर इट वॉज 3.11. इसको अभी रहने देते हैं बिकॉज कोविड का पीरियड था एंड ऑल ऑफ दोज सारी चीजें आ जाएंगी. लेट्स टॉक अबाउट दिस एंड दिस मंथ ओनली. नाउ इफ यू कैन सी ये देखो, नाउ लेट्स सी द एक्सटेंट कितने एक्सटेंट से बढ़ा है. इफ यू टॉक अबाउट सी पी आई द होल ऑफ इन्फ्लेशन लेवल इट वॉज 6.71 और अभी 7% है, अराउंड 0.3% का इंक्रीज है. इफ यू टॉक अबाउट फूड सी द नेचर ऑफ वोलेटाइलिटी इन फूड तो आपको समझ आ जाएगा कि हमारा सीपीआई क्यों बढ़ा. द मेजर रीजन दिस टाइम वॉज द फूड. फूड वॉज द डेविल द वोलेटाइल पार्ट विच कॉज द इन्फ्लेशन सो मच. ठीक है, अब आप देखो 6.69 था लास्ट मंथ एंड नाउ इट इज 7.62. 1% ऑलमोस्ट 1% का इंक्रीज है हमारे फूड इन्फ्लेशन में. तो क्या रीजन है उसको समझते हैं. आई होप आपको इतना समझ आ गया होगा, टेबल आपको समझ आ गया. सो नेवर एवर बी अफ्रेड ऑफ रीडिंग द टेबल एंड इंटरप्रेटिंग रिजल्ट्स आउट ऑफ इट बहुत इंपॉर्टेंट है. नाउ वन थिंग विच इज मेंशन हियर इज रूरल इन्फ्लेशन इज ग्रेटर देन अर्बन इन्फ्लेशन. इसका क्या मतलब होता है अगर आप इस डेटा को देखो, लेट मी क्लियर इट फॉर यू. इस डेटा को देखो यहाँ पे इफ यू सी this is the so they have divided as well right rural population urban population or fir combined ki humne baat kar li. rural urban ki agar aap dekhoge then in the month of august you can see rural population the rural area had a higher level of inflation it was 7.15 and in the urban areas it was 6.72. That means even agar hum food ki bhi baat kare in case of food inflation was much more in the rural area 7.6 as compared to 7.55 in the urban areas. इस बार इस inflation का जो peculiarity है या unique feature जो इस बार निकल के आया है वो ये है. First, food inflation बहुत ज्यादा है. Second, our rural area has faced much more of the inflation than the urban areas. Rural areas में inflation ज्यादा देखने को मिला है even in the case of food. As we all know, agriculture usually rural areas में होते हैं, फिर भी जो inflation है food की, that is much more in the rural areas. ठीक है, now let's talk about the reasons, the causes. क्या causes हैं? एक हमने already identify कर लिया, the first talks about food inflation, and that was very much. Food में इतनी ज्यादा महंगाई देखने को मिली, prices इतने rise हुए, that there has led to an increase in the inflation for the month of August. फूड में क्या क्या, सीरियल्स हो गए आपके, पल्सेस हो गए, मिल्क हो गया, फ्रूट्स हो गए. सीरियल्स जैसे वीट हो गया, ज्वार हो गए, ऐसे सीरियल्स में आपने देखा होगा द इन्फ्लेशन लेवल हैज बीन इनॉर्मस 103 मंथ्स हाई है, दैट इज अराउंड 9 मंथ्स हाई ऑफ एंड इट वॉज 9.57%. जो सीरियल्स खरीद रहे थे उसमें इतनी महंगाई है that the prices just one month mein 9.5% se increase hua hai, almost 10%. theek hai, to ye ho gaya ek reason food. ab aapke dimag mein aa raha hoga then why the food inflation, itna zyada food inflation kyun hai, why there is so much of food inflation. there are certain reasons. the first and foremost is global food prices. there was a rise in the global food prices. food prices global level pe kyun increase ho rahe hain. फर्स्ट सप्लाई शॉर्टेजेस, इतनी सप्लाई है नहीं. सेकेंडली बिकॉज ऑफ द रशिया यूक्रेन वॉर बहुत सारे इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाए गए हैं कंट्रीज के ऊपर बाय डिफरेंट कंट्रीज. बिकॉज ऑफ दैट जो ग्लोबल सप्लाई चेन नेटवर्क था वो डिसरप्ट हो गया है एंड देयर आर सो मेनी पीपल
who are demanding the goods, but unke paas goods nahi hai, supply is not there, and that's the reason why the prices are increases. Price kab increase hota hai? Inflation ka kya matlab hota hai? Mehengai, what is inflation? Mehengai kya hoti hai? Jab bhi demand badhti hai kisi bhi product ki, theek hai? Aur aapko us demand ko fulfill karne ke liye, you do not have the sufficient supply, right? So whenever demand increases, but you do not have the sufficient supply to make up for the demand, that results in increasing the prices. अगर आप इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट होंगे, आपको पता होगा दिस इज अ डिमांड, ये आपका डिमांड कर्व हो गया, ये आपका सप्लाई कर्व हो गया. नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, जस्ट आपके लिए बता रही हूँ. अगर सप्लाई की शॉर्टेज है और डिमांड बढ़ती गई, डिमांड अगर बढ़ रही है, तो आप देखोगे कि प्राइसेस हमेशा इंक्रीज करती हैं. ठीक है, वॉट इज इन्फ्लेशन? टू मच मनी, बहुत ज्यादा पैसा चेजिंग टू फ्यू गुड्स. टू मच मनी का क्या मतलब हुआ? बहुत ज्यादा डिमांड है पैसे का, मतलब पीपल आर डिमांडिंग मोर विद द मनी, बट देर आर लेस गुड्स इन द इकोनॉमी एंड देयरफॉर इट रिजल्ट्स इन इन्फ्लेशन. ठीक है, अब ग्लोबल, इसलिए ग्लोबल फूड प्राइसेस में इतनी ज्यादा प्राइस इंक्रीज हो रही है, जिसकी वजह से ग्लोब रीजनल डोमेस्टिक लेवल पे भी प्राइसेस इंक्रीज हो रहे हैं, विच इज रिजल्टिंग इन इन्फ्लेशन. द सेकेंड इज द वेदर सीजन. आपने देखा होगा टिल जुलाई द मंथ द मॉनसून वॉज नॉर्मल, इट वॉज एस्टिमेटेड और अज्यूम टू बी नॉर्मल, बट इन द मंथ ऑफ ऑगस्ट मॉनसून में काफ़ी ज़्यादा इरेगुलरिटीज देखने को मिली. देर वर सो मच ऑफ इरेगुलरिटीज एंड इरेटिक रेनफॉल, जिसकी वजह से एट द डोमेस्टिक लेवल ऑल्सो वी आर फेसिंग शॉर्टेजेस ऑफ फूड. प्रोडक्शन में देर हैज बीन अ डिक्रीज इन प्रोडक्शन, प्रोडक्शन हैज डिक्लाइंड. And because of that, it has resulted in less of supply, resulting in inflation. ठीक है, third is second round effects. अब second round effects बहुत बार news में आता है. It may be clear for some of you, but कुछ लोगों के लिए clear नहीं होगा. Even our RBI governor Shaktikanta Das has used this term second round effects a number of times in his speeches and other documents, whatever is released by him. तो वहां पे कई बार ये वर्ड मेंशन किया जाता है. What is this second round effect? अगर आपसे second round effect की बात करूं, first and foremost, so this second round effect is related to inflation, first of all. Secondly, जब भी inflation होती है, if suppose there is an inflation and because of inflation, if there is some indirect impact on the economy, then that is known as the second round effect. फर्स्ट राउंड क्या होगा? डायरेक्ट इंपैक्ट ऑफ इन्फ्लेशन ऑन द इकोनॉमी. व्हाट इज द सेकंड राउंड? द सेकंड राउंड टॉक्स अबाउट एनी काइंड ऑफ इनडायरेक्ट इंपैक्ट. क्या एग्जांपल बोल सकते हैं? सपोज इन्फ्लेशन बढ़ रही है इंडिया में, इवन एट द ग्लोबल लेवल. इन्फ्लेशन बढ़ने के कारण क्या हुआ? आपने, इफ यू आर वर्किंग, तो आपने अपने बॉस को बोला कि आप हमारी सैलरी इंक्रीज करो, या फिर अगर सपोज लेबरर है, उसने बोला कि आप मेरी जो सैलरी है उसको इंक्रीज कीजिए, सो दैट इन्फ्लेशन की वजह से मुझे दिक्कत ना हो अपने खर्चे करने में. द बॉस और द मैनेजर अग्रीड और आपकी सैलरी इंक्रीज कर दी. नाउ इंक्रीजिंग द सैलरी आपकी तो काम हो गई, बट फॉर द मैनेजर, फॉर द कंपनी, इंक्रीजिंग द सैलरी इज अ कॉस्ट. उसको कंपनसेट करने के लिए वो क्या करेंगे? अब उनकी कॉस्ट इंक्रीज हो गई, दे विल इंक्रीज द प्राइस ऑफ देयर फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज. उनकी जो गुड्स एंड सर्विसेज होगी उसकी प्राइस को वो इंक्रीज कर देंगे. एंड वाइल इंक्रीजिंग द प्राइस ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, देयर प्रोडक्शन कॉस्ट विल इंक्रीज. कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इंक्रीज कर दिया, जिसकी वजह से फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की प्राइसेज इंक्रीज हो गई. नाउ सिंस द प्राइसेज, जो चीज हम मैगी फॉर एग्जाम्पल जो 10 रुपए की मिल रही थी, अगर अभी वो 14 रुपए की मिल, अगर वो 15 रुपए की मिल रही है, बिकॉज क्योंकि उन्होंने अपने एम्प्लॉयज की सैलरी इंक्रीज की थी. अब जो बाकी की जनता है, द कॉमन मैन, द कंज्यूमर्स अराउंड, उनके लिए ये प्राइस इंक्रीज हो गई, सो दे आर फेसिंग मोर ऑफ इन्फ्लेशन, जिसकी वजह से फिर से इन्फ्लेशन हो रहा है. एक तो इन्फ्लेशन ऑलरेडी था, आपकी वेज इंक्रीज की वजह से दोबारा से चीजों, गुड्स की प्राइसेस इंक्रीज हो गई, एंड दैट मेड द गुड मोर एक्सपेंसिव, रिजल्टिंग इन डबल इन्फ्लेशन. दिस इज नोन एज सेकेंड राउंड इफेक्ट ऑफ इन्फ्लेशन. जब भी इनडायरेक्ट वे, इनडायरेक्ट इम्पैक्ट होता है इन्फ्लेशन का ऑन द इकोनॉमी, दैट इज नॉन एज द सेकेंड राउंड इफेक्ट. यहाँ पे क्या बोलने की कोशिश कर रहा है? बिकॉज ऑफ, सिंस द क्रूड ऑयल वॉज सो एक्सपेंसिव,
एंड 85% ऑफ आर टोटल एनर्जी कंजम्पशन, जितनी भी हमारी एनर्जी कंजम्पशन है उसका 85% इज बींग इम्पोर्टेड बाई इंडिया. तो अगर ग्लोबल लेवल पे इन्फ्लेशन है, ग्लोबल लेवल पे अगर क्रूड ऑयल की प्राइसेस बढ़ रही हैं, दैट मीन्स वी आर एक्चुअली इम्पोर्टिंग द क्रूड ऑयल बिकॉज इट इज नेसेसरी. अलॉन्ग विद दैट क्रूड ऑयल वी आर ऑल्सो इम्पोर्टिंग इन्फ्लेशन, वी आर ऑल्सो इम्पोर्टिंग द प्राइस द इन्फ्लेशन, राइट? तो जिसके वजह से अब जो इंडिया के लोग हैं उनके लिए ऑयल महंगी पड़ी, वो अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ाएंगे, इवन ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ेगी क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन में भी पेट्रोल लगती है, जिसकी वजह से गुड्स एंड सर्विसेज की प्राइसेस इंक्रीज हो रही है, एंड दैट इज नोन एज सेकेंड राउंड इफेक्ट ऑफ इन्फ्लेशन. आई होप आपको सेकेंड राउंड इफेक्ट समझ आ गया. अगर मैं बात करूँ फूड इन्फ्लेशन की, फूड एक ऐसा कॉम्पोनेंट है दैट इज सो सो वॉलाटाइल, एंड उसका वेटेज हमारे हमारा जो CPI का कॉम्पोजिशन है, वेटेज आप सबको पता होगा, फूड एंड बेवरेजेस, क्लोथिंग, हाउसिंग, बहुत बार हमने डिस्कस की है. तो इफ यू लुक एट द वेटेज ऑफ द CPI, अराउंड 50% वेटेज इज ऑफ फूड. और सिंस फूड इज सो वोलाटाइल, उसका इम्पैक्ट हमारे CPI पे बहुत ज़्यादा होता है, एंड बिकॉज ऑफ इट्स इम्पैक्ट हमारा जो CPI डेटा निकलता है दैट इज़ वेरी अनप्रडिक्टेबल, क्योंकि फूड इन्फ्लेशन इज अनप्रडिक्टेबल. टू प्रडिक्ट द इन्फ्लेशन इन फूड इज़ वेरी डिफिकल्ट, एंड टू मेक सम पॉलिसी डिसीजन बेस्ड ऑन CPI विच इज ऑलमोस्ट 50% डिपेंडेंट ऑन फूड मेक्स द एंटायर प्रोसेस वेरी कंबसम एंड डिफिकल्ट. दैट्स वाई इवन फॉर द मॉनिटरी पॉलिसी कमिटी दे गेट अफेक्टेड बिकॉज ऑफ द CPI डेटा, क्योंकि फूड इन्फ्लेशन इतना वॉलेटाइल है दैट इफ दे आर लुकिंग एट द CPI डेटा इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड एंड इन ऑर्डर टू कम अप विद सर्टन डिसीजन रिलेटेड टू द पॉलिसी रेट और देयर स्टांस, इट समटाइम्स बिकम वेरी अनप्रडिक्टेबल. अगर आप इस ग्राफ को देखो, दिस टेबल, दिस पिक्चर, आई होप दिस इज विजिबल टू यू, नहीं भी है जस्ट स्क्रीन शॉट फ्रॉम द मिंट न्यूज पेपर. तो यहाँ पे ये बताने की कोशिश की है दैट द कॉन्ट्रीब्यूशन और द वेटेज ऑफ फूड इन द CPI का जो इंडेक्स बनता है इट इज अराउंड 45.9%. सो द ब्लू लाइन डिनोट्स वेटेज ऑफ फूड एंड बेवरेजेस इन CPI एंड द रेड लाइन टॉक्स अबाउट द कॉन्ट्रीब्यूशन इन इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन में वो कितना कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा है. तो आप देखोगे उनकी वेटेज अराउंड 45.9 है, बट देयर कॉन्ट्रीब्यूशन टू द CPI इन्फ्लेशन इज 49.6, अराउंड 50%. तो अपने वेटेज से ज्यादा उनका कॉन्ट्रीब्यूशन है इन्फ्लेशन पे, विच इज मेकिंग द एंटायर सिस्टम सो वॉलाटाइल, इसलिए इन्फ्लेशन इतना ज्यादा है. अगर आप लास्ट ईयर की बात करो, सेम पीरियड लास्ट ईयर 2021, द कॉन्ट्रीब्यूशन वॉज जस्ट 17%, बट नाउ द कॉन्ट्रीब्यूशन बिकॉज ऑफ द वॉलेटाइलिटी इन फूड एंड ग्लोबल डिस्ट्रप्शंस इन द सप्लाई चेन्स हैज रिजल्टेड इन अ कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ 49.6%. तो न्यूज़पेपर में, मिंट न्यूज़पेपर में एक बड़ा अच्छा एनालिसिस था कि वॉट इफ we try to reduce the weightage of the food inflation and then look at the CPI figures. Will it be helpful? Yes. Helpful for the Monetary Policy Committee and the other agencies who are using CPI in order to come up with any kind of policy decision. How it is useful? Agar aap unki weightage kam karoge, to jo effect hai food ka, wo inflation pe kaafi kam dikhne ko milega. If you talk about October 2021, वहाँ पे कुछ 17-19% वेटेज रहता था फूड का, बट विद टाइम वी इंक्रीज एंड देन वी ट्राई टू कीप दैट कॉन्स्टेंट. ठीक है, सो ये सारा चीज है. आई होप आपको कॉजेस समझ में आ गए. उसके अलावा दो और छोटे कॉजेस हैं. फर्स्ट, द सेकेंड इन द लिस्ट इज रिलेटेड टू द वेदर, दैट इज लो खारिफ आउटपुट. जो प्रोडक्शन है बिकॉज ऑफ द मॉनसून सीजन, बिकॉज ऑफ द रेनफॉल हैज एक्चुअली रिड्यूस्ड. And if you're reading the newspaper regularly, you must all be knowing that a 20% export duty has already been levied on the export of rice. Apart from that, kuch rice pe ban bhi lagaya gaya hai government ke dwara so that it can control inflation. Kyunki supply short ho jayegi domestic market mein, then because of the shortage of supply in the domestic market, inflation will again rise up.
अब एक्सपोर्टर्स बाहर एक्सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि हमारी जो रुपी है वो भी डेप्रिशिएट कर रही है, सो दे मस्ट बी गेटिंग मोर अमाउंट फॉर एक्सपोर्टर्स. इट इज गुड क्योंकि रुपी टर्म में उनको ज्यादा पैसा मिल रहा है. बट इफ वी कीप ऑन अलाउिंग द एक्सपोर्टर्स टू एक्सपोर्ट द प्रोडक्शन आउटसाइड, द राइस प्रोडक्शन आउटसाइड, इंडिया में प्रोडक्शन की शॉर्टेज आ जाएगी, जिसकी वजह से सप्लाई शॉर्टेजेस की वजह से डिमांड तो रहेगी रहेगी, दैट विल कॉज मोर इन्फ्लेशन इन द इकोनॉमी. एंड थर्ड इज द बेस इफेक्ट. दिस इज वेरी सिंपल. अगर आपका बेस कम है, सपोज लेट्स टेक टू बेसिस, यहाँ पे आप ले लो 100, 100, एक बेस आपने लिया 2, एक बेस आपने लिया 5, इसका कितना निकलेगा? 20. और इसका बेस कम है, सिंस इट हैज लेस बेस, ये निकलेगा 50. सो बिकॉज ऑफ बेस इफेक्ट, क्योंकि बेस कम है, इट रिजल्ट इन अ लार्जर फिगर. 20%, 50%, 50 इज द लार्जर फिगर. बिकॉज ऑफ द बेस इफेक्ट देर इज अ राइज इन इन्फ्लेशन एज वेल. बेस इफेक्ट क्यों? लास्ट ईयर आपको पता होगा ड्यूरिंग द कोविड टाइम द गवर्नमेंट एक्चुअली ट्राइड टू प्रोवाइड इंसेंटिव टू द पीपल सो दैट दे कुड डिमांड. डिमांड को इंसेंटिवाइज किया गया था क्योंकि इन्फ्लेशन लेवल तब कम थे. Because of that, because of the base effect, now we are seeing a higher inflation. So these are the major reasons, the causes behind the inflation for the month of August 2022. I hope ye samajh aa gaya hoga aapko. Now let's talk about a very short news, the partnership that I already talked about between HDFC Ergo ERGO and Google Cloud. तो इन दोनों ने पार्टनरशिप किया है. दे हैव कम टुगेदर इन ऑर्डर टू डेवलप अ सर्टन काइंड ऑफ टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म. एक टेक प्लेटफॉर्म बनाने की कोशिश कर रहे हैं बाय यूजिंग द हेल्प ऑफ गूगल क्लाउड. गूगल क्लाउड की हेल्प लेके एक टेक्नोलॉजी, एक प्लेटफॉर्म क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं जहाँ पे HDFC Ergo ERGO wants to provide डिजिटल सर्विसेज एज वेल एज डिजिटल परचेजिंग ऑफ द इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स. जो भी उनके पास इंश्योरेंस प्रोडक्ट है उसकी परचेजिंग, सेलिंग मतलब परचेजिंग उसका, उसकी सर्विसिंग, एनी काइंड ऑफ कंज्यूमर एक्सपीरियंसेस, इन सबको डिजिटल करने की बात किया जा रहा है. एंड HDFC Ergo हैज टॉक्ड अबाउट that it is going to fully migrate to the cloud by 2024. That is, unka pura process jo bhi hai in the insurance disbursal, be it selling the product, servicing the product, asking for the premiums, resolving any kind of consumer complaints, providing any kind of consumer services, all of these will be entirely online using the Google Cloud feature. Now, with the help of this partnership, HDFC Ergo will be in a better position to launch more of the innovative products in the insurance sector, plus provide better conveniences to the consumer. Unko convenience ho jayega. Apart from that, it can also make use of the online platform, the digital platform, to identify any kind of risk associated with the insurance sector, as well as it can also implement any kind of regulatory changes or any kind of regulatory laws that are coming up in a very quick manner. So ye benefit milegi Ergo ko. Uske alawa, with the help of Google Cloud, HDFC Ergo will be getting benefit not only in launching of new products and all of these, but in providing a better and augmented consumer experience, plus in setting up of the IT systems, integrating the entire technology thing into its services. Apart from the data intelligence, data analytics, AI, machine learning, artificial intelligence, in sabka usage badh jayega HDFC Ergo ke products mein. And this will help the company to leverage and be a first mover advantage in this segment. So ye bas ek chota sa news article tha. क्वेश्चन क्या आ सकते हैं यहाँ से? द क्वेश्चन कुड ऑब्वियसली बी बिटवीन हुम द पार्टनरशिप हैज बीन साइंड इन ऑर्डर टू डिजिटाइज इंश्योरेंस परचेजिंग एंड सर्विसिंग इन इंडिया. सो दिस वन रैंडम क्वेश्चन कुड बी आस्क्ड इन एनी ऑफ योर फेजेस ऑफ द एग्जामिनेशन. ठीक है, अब क्वेश्चंस देख लेते हैं. वेरी सिंपल क्वेश्चन, सिंपल भी है और ऐसे क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट भी कर सकते हो एग्जाम में. आपको कुछ नहीं पता, इवन अ बेसिक क्वेश्चन कुड बी आस्क्ड. सो द फर्स्ट क्वेश्चन टॉक्स अबाउट व्हाट इज द बेस ईयर फॉर कैलकुलेटिंग हेडलाइन इन्फ्लेशन इन इंडिया.
बहुत लोगों को पता होगा 2012. नाउ यू नीड टू टेल मी कि 2011-12 है या 12-13 है. तो ऐसे थोड़े से ट्रिक एग्जामिनर अप्लाई कर सकता है. नेक्स्ट क्वेश्चन, द नेक्स्ट क्वेश्चन सेज विच ऑफ द फॉलोइंग आइटम हैज द हाईएस्ट वेटेज इन हेडलाइन इन्फ्लेशन. सबसे पहले हेडलाइन इन्फ्लेशन किसे बोला जाता है, सीपीआई को या डब्ल्यूपीआई को. सेकेंडली अगर सीपीआई को बोला जाता है देन विच ऑफ द फॉलोइंग आइटम्स, इन किस आइटम में से सबसे ज्यादा वेटेज है सीपीआई में. अभी हमने डिस्कस किया ही था इसको. थर्ड क्वेश्चन सेज द सेम, विच ऑफ द फॉलोइंग इंश्योरेंस कंपनी हैज पार्टनर्ड विद गूगल क्लाउड टू डिजिटाइज द इंश्योरेंस परचेजिंग एंड सर्विसिंग इन इंडिया. वेरी सिंपल, वी हैव डिस्कस्ड राइट नाउ. तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी कि किसके बीच में पार्टनरशिप हुई, व्हाट टाइप ऑफ न्यू इनोवेटिव प्रोडक्ट्स आर बीइंग लॉन्च्ड फॉर सिंपल वन मार्कर क्वेश्चन. तो ये सारे वन मार्कर क्वेश्चन थे. यू नीड टू राइट इन डाउन द आंसर टू ऑल दिस क्वेश्चन इन द कमेंट सेक्शन. एंड दिस वॉज ऑल फॉर टूडे दैट आई वॉन्टेड टू डिस्कस विथ यू. द आंसर हैज ऑलरेडी बीन शेयर ओवर द टेलीग्राम ग्रुप. इन केस ऑफ एनी डाउट यू कैन ऑलवेज राइट इट डाउन इन द कमेंट सेक्शन. And keep learning. Till then, take care and bye-bye.